आप जानते हैं एक छींक आपकी जान भी ले सकती है और इसकी रफ्तार सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। जब आप छींकते हैं तो आपके मुंह और नाक से निकलने वाली पार्टिकल की स्पीड लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है, यानी एक हाईवे पर दौड़ती कार से भी तेज। ये इतना पावरफुल होता है कि इसका प्रेशर आपके दिमाग की नस को भी फाड़ सकता है। इसलिए कभी भी अपने छींक को रोकने की गलती मत करना। छींक रोकने से यह हाई प्रेशर एयर आपके कान के पर्दों और आंख की नसों को डैमेज कर सकती है। और हाँ, एक सिंगल छींक में लगभग 40,000 ड्रॉपलेट निकलते हैं जो हवा में काफी दूर तक फैलते हैं। तो अगली बार छींक आए तो शर्माओ मत, बस रुमाल लगाओ और खुलकर छींको। ऐसे ही माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें।